قال إن الله خبير بما تعملون، وقال تعالى والحافظون والحافظات والذاكرين الله والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. بزرگان محترم، برادران اسلام، مذہب اسلام نے عفت اور پاک دامنی کا بہت زیادہ خیال رکھا ہے، ایسی تمام چیزوں سے روکا ہے اور انسداد کیا ہے، یا جس کا سد باب کہا جا سکتا ہے، اسلام نے تمام چیزوں کا سد باب کیا ہے، جس کے ذریعے سے عفت اور پاک دامنی اثر آتا ہے. بے حیائی اور بے شرمی بڑھتی ہو اس سے، اور نفسانیت اور خواہش نفس کی تمام چیزیں جو معاشرے میں جنم لیتی ہیں، اس کو جن جن چیزوں سے روکنے کی کوشش ہو سکتی ہے شریعت نے اس سے روکا ہے. اور بڑی حکمتیں اللہ تعالیٰ نے بہت سے احکامات کے اندر رکھی ہیں تاکہ معاشرہ ایک صالح معاشرہ بنے، ہمارا سماج پاکیزہ سماج بنے، ہمارے معاشرے کے اندر صالحیت اور نیکی زیادہ سے زیادہ پیدا ہو، برائی اور بے حیائی کا خاتمہ ہو سکے، عریانیت کا خاتمہ ہو سکے، بے شرمی کا خاتمہ ہو سکے. اس کے لیے شریعت نے، بلکہ اللہ نے قرآن کریم کے اندر اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث نبویہ میں ایسے احکامات بیان فرمائے ہیں، اگر پوری انسانیت اس پر عمل کرے، مسلمان ہی نہیں بلکہ اگر پورے انسان بھی اس پر عمل کرے، تو یہ جو معاشرے میں زنا کا اور بے حیائی کا جو صدور ہو رہا ہے، اور بہت زیادہ زنا عام ہوتے جا رہا ہے، وہ یقیناً رک سکتا ہے جبکہ اسلامی ان تمام چیزوں کو اختیار کرے جو اسلام نے انسانوں کو قرار دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر فرمایا یغض من ابصارہم ویحفظ فروجہم ذلک ازکی لکم واطہر. اللہ فرما رہے ہیں کہ یغض من ابصارہم، مردوں سے کہہ رہے ہیں کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھو، ویحفظوا فروجہم اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو، ذالک ازکی لکم، یہ تمہارے لیے پاکیزگی ہے اور نیکی ہے، واللہ خبیر بما تعملون اور اللہ باخبر ہے ان تمام چیزوں سے جو تم کرتے ہو. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں سے کہا یغضضن من ابصارہن ویحفظن فروجہن، عورتوں سے بھی وہی لفظ استعمال کیا لیکن عورتوں کی الفاظ جو کہ مؤنث ہونے کے اعتبار سے دوسرا لفظ استعمال ہوا یغضضن من ابصارہن، کہ عورتیں بھی اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے 12 اوصاف مرد اور عورت کے 24ویں پارے میں بیان فرمائے، اور اس میں یہ بات فرمائی کہ اگر ان 12 تمام کاموں کو انجام دے تو پھر اللہ تعالیٰ اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما. آخر کی آیت ہے والحافظین فروجہم والحافظات والذاکرین اللہ ذاکرات اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما. وہ مرد اور وہ عورتیں جو اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اعد اللہ لہم مغفرۃ واجرا عظیما، اللہ نے ان کے لیے تیار کر رکھا ہے بہت بڑا اجر. اعد اللہ لہم، اللہ نے ان کے لیے تیار رکھا ہے بہت بڑا اجر، وہ مغفرہ، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کا اعلان.
तो गोया मग़फ़िरत और अज्र अल्लाह ताला ने उन लोगों के लिए रखे जिनमें से एक वो मर्द और औरतें हैं जो अपने आप की हिफाजत करते हैं, इफ्फत की पाकदामनी का ख्याल करते हैं, अपनी तबीयतों में पाकीज़गी पैदा करते हैं। इसीलिए कहीं और फरमाया अल्लाह ने कुरान में, قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون وعن اللغو معرضون। और आगे फरमाया अल्लाह ताला ने कि वो औरतें मर्द जो अपने आप को पाकीज़गी इख्तियार करते हैं। फिर कहीं कुरान में अल्लाह ताला ने फरमाया कुल للمؤمنین, कहीं फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने या अय्युह नबी कुल लिअज़वाजिका وَلِبَنَاتِكَ وَنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ। اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنی بیویوں سے کہہ دو, یا ایو نبی قل لازواجک, آپ کہہ دیجیے اپنی بیویوں سے, وَلِبَنَاتِكَ اور اپنی بیٹیوں سے, وَلِنِسَاءِ الْمُؤْمِنِينَ اور مومن عورتوں سے, يُدْنِينَ عَلَيْهِنَّ مِنْ جَلَابِيبِهِنَّ, कि अपने सरों के ऊपर से, चेहरों के ऊपर, बदन के ऊपर अपना जो है पर्दा डाल लो और उसके ऊपर ओढ़ लो। हुजूर की बीवियों से भी कहा जा रहा है और उम्मत की औरतों से भी कहा जा रहा है कि जब बाहर निकले तो युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन, कि अपने ऊपर पूरा लपेट कर, अपने आप को छुपा कर बाहर निकला करो। क्यों? आगे फरमाया आयत में अल्लाह ताला ने, इसलिए कि शरीर किस्म के लोग, बदमाश किस्म के लोग तुम्हारी पाक दामनी को छेड़ सकते हैं और तुम्हें नुकसान पहुंचा सकते हैं, उससे बचो। यह आयत उस वक्त नाजिल हुई थी जिस वक्त मुनाफिकीन का एक टोला मदीने में छेड़ा करता था औरतों को, तो अल्लाह ताला ने उस वक्त आयत नाजिल फरमाई और कहा कि इसको पूरा ढाक कर निकलना चाहिए ताकि सामने वाले को मालूम हो कि ये शरीफ खातून है जो जा रही है। शरीफ खातून का तस्किरा मुफस्सिरीन ने फरमाया कि अल्लाह ये पहमाना चाह रहे कि उन बाशों को, मुनाफिकीन को जो रास्ते में सताते हैं, उन्हें पता चले कि ये शरीफ खानदान की औरत जा रही है। मालूम हुआ कि पर्दा और हिजाब करना शरीफों की आदत है और जो बेपर्दा औरतें रहती हैं वो शरीफ लोग नहीं। जब अल्लाह ने और अल्लाह के रसूल ने ये कहा है तो अब कोई शराफत का मियार मैं और आप मुतय्यन नहीं कर सकते। जब अल्लाह ने शराफत का मियार मुतय्यन कर दिया है, बहुत से लोग ये अपने घरानों को बहुत शरीफ समझते हैं लेकिन बेपर्दा अपनी औरतों को फिराते हैं, बहुत तहजीब वाला घराना समझते हैं और ये समझते हैं कि मैं जो है उसको क्या पर्दे में लेकर फिरूं, उस पर एक छोटी सी चादर डाल ले और बाहर निकल जाए, या उसको बुरके की कोई जरूरत नहीं, उसे कोई निकाब की जरूरत नहीं, उसे कोई हिजाब की जरूरत नहीं, तो वो शरीफ लोग नहीं है। अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जुबान में वो शरीफ नहीं है, वो ऐसे औरतें हैं जो गोया अल्लाह ताला की नजर में शरीर औरतें हैं और अपनी हया और पाक दामनी के खिलाफ काम करने वाली औरतें। इसीलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अजवाज को और अपनी बेटियों को पर्दे का हुक्म दिया। एक सहाबिया है उम्मे खल्लाद रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा, एक मर्तबा गज़वे में उनका बेटा हुजूर के साथ तशरीफ ले गया था और गज़वे में शहीद हो गया। अब वो औरत को इत्तला मिली कि मेरा बेटा नबी के साथ गया था, शहीद हो गया है, तो वो अपना चादर और पूरे निकाब के साथ ओढ़कर हुजूर की खिदमत में आई और आकर अर्ज करने लगी, पूछने लगी कि मेरे बेटे को, मेरा बेटा क्या हुआ? तो लोगों ने कहा, सहाबा ने, कि तुम्हारा बेटा शहीद हो गया। वो तो सहाबियात थे जो अपनी बेटों के अल्लाह के रास्ते में कुर्बान होने पर भी खुश हुआ करते थे। उन्होंने तो अपनी खुशी का इजहार किया लेकिन किसी पूछने वालों ने उनसे पूछा कि इतनी हालत में भी, इतने गम के माहौल में भी तुम्हारा जवान बेटा शहीद हो गया, उसकी परेशानी में भी तुमने अपना निकाब ओढ़कर और बुर्के के साथ बाहर आए हैं? तो उनका जो जुमला लिखा हुआ है रिवायात के अंदर, फरमाया कि मेरा बेटा फौत हुआ है लेकिन मेरी हया फौत नहीं हुई।
अंदाजा लगाइए कि बेटा फौत हो रहा है तो भी हया और पर्दे का ख्याल करते हुए कहना, और आज सूरत हाल यह है मुस्लिम माशरा बेपर्दगी के सैलाब में बह रहा है और बेपर्दगी और बेहिजाबी को इख्तियार करने में फख्र महसूस कर रहे हैं। हमारी बेटियां, हमारी माएं, हमारी औलाद जिसको हम मुसलमान समझते हैं लेकिन वो अपने इस्लामी तशख्स को बरकरार रखने के लिए तैयार नहीं, इस्लामी हिदायत पर अमल करने के लिए तैयार नहीं और अपने दीन और ईमान और मजहब को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं और दीन और ईमान को अपने सीनों से लगाने के लिए तैयार नहीं और अपने आप को उसके ऊपर चलाने में आर महसूस कर रहे हैं और ये समझ रहे हैं कि दुनिया क्या कहेगी, हम पर्दे में जाएंगे, हम बुरखे में जाएंगे तो हमारा क्या बनेगा, मेरे कपड़े खराब होंगे, मेरा जो है जेब ज़ीनत खराब हो जाएगी और फला हो जाएगी। मेरे दोस्तों, वो मुसलमान औरतें इस्लाम का बुरा मजाक उड़ा रही हैं। कुरान की जो आयात मैंने लगातार पढ़ी है, 4-5 आयतें पढ़ी हैं, उन तमाम कुरान की आयात को पसे पुट डालकर ये बताना चाहती है कि हमें इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। इसी तरह आजादी पैदा होती है लोगों के अंदर, इसी तरह शैतान और नफ्स के चोचलों को और उसकी ख्वाहिशात को पूरा करने की सूरत में इस्लाम की मोहब्बत जब सीने से निकल जाती है और इस्लाम के मोहब्बत दिलों से निकल जाती है तो इस्लाम की हकीकत उनके दिल से निकल जाती है। फिर ये होता है कि गणेश के सामने जाकर भी एक मुसलमान औरत अपने आप को ये कहती है कि मैं यहां पर उसकी पूजा करूंगी। ये क्यों होता है? जब आजाद ख्याली पैदा होती है, जब तबीयतों के अंदर कुरान और हदीस के पैगाम से इन्हराफ होता है तो मुसलमान औरतें बाबा के दोहन अब आकर मीडिया में आकर बाकायदा अपने मीडिया में आकर कह रही कि मेरे ऊपर फतवे लगाओ, इस्लाम के खिलाफ मुसलमान नहीं हूं लेकिन मैं जरूर इस गणेश के सामने अपनी पूजा करके बताऊंगी कि मैं मुसलमान हूं। ये क्यों होता है? ये उन्हीं खवातीन के अंदर होता है जो खवातीन आजाद मिजाज बनती है, कुरान और हदीस की रोशनी को दूर कर देती है। हम ये समझते हैं कि मेरी बीवी पर्दा नहीं कर रही तो क्या हुआ, मेरी बीवी मेरी बेटियां हया पर्दे की चादर नहीं ओढ़ रही तो क्या हुआ, उसके दिल में अल्लाह का खौफ है। लेकिन याद रखना, जब इस्लाम की कोई भी हुक्म को पामाल किया जाता है, इस्लाम की सारी अहकाम के खिलाफ वर्जी होती है तो उसके दिल के अंदर से इस्लाम निकलते चले जाता है और निकलते निकलते ये सूरत हाल पैदा हो जाती है कि वो पूजा करने को भी अपने लिए अच्छा समझते हैं। और सूरत हाल ये है मेरे दोस्तों, बास लीडर मुसलमान लीडर ऐसे गणेश के मंडपों पे जाकर उनके गणेश के सामने बैठ के खाने को और अपने आप को सब कुछ समझ रहे हैं और ये समझते हैं कि हम ये सीकुलर किरदार अदा कर रहे हैं। ये सीकुलर किरदार नहीं है, ये इस्लाम को खत्म करना है, दीन ईमान को खत्म करना है। आप हिजाब का मसला भी इस मुल्क में उठा हुआ है, इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में उसका अर्जी चल रही है। मुसलमान बच्चियां जो कर्नाटक के हाईकोर्ट के अंदर ये कहा गया कि पर्दा कोई जरूरी नहीं है, स्कूल और कॉलेज में आए तो बेपर्दा जो यूनिफॉर्म है उसको इस्तेमाल कर दिया था, तो वहां सुप्रीम कोर्ट में भी डाला गया हिजाब के मामले में, वहां पर अर्जी चल रही है कि ये इस्लाम का है ही मामला नहीं। जजेस पूछ रहे हैं और वकला से सवाल कर रहे हैं कि इस्लाम का हक है, हमको बहुत सी औरतों को बेपर्दा देखते हैं, हमको बहुत सी औरतों को बगैर बुरके के देखते हैं, हमको बहुत सी औरतों को बगैर बुरके के घूमते फिरते देखते हैं, अगर ये वाकईतन इस्लाम का हकीकी हुक्म है तो हर औरत करना चाहिए। ये सवाल बनाकर इस्लाम के इस कानून को खत्म करने की कोशिश हो रही, कौन कर रहे हैं? मुसलमान औरतें ही कर रही हैं। कौन कर रहे हैं? उन मुसलमानों के मर्द कर रहे हैं जिनको अल्लाह ने मर्दान की दी थी इस वास्ते कि तुम शरीयत पर अपनी बेटियों को और अपनी अपनी माओ को और अपनी और जो है बीवियों को लागू करो, लेकिन हमने खुद उसको अपनी गाड़ी पे बिठाकर टू व्हीलर पर बिठाकर बेपर्दा घुमाया है। और हमारे मुसलमान माशरे के अंदर अगर शादी ब्याह का मौका होता है तो कारों के अंदर अपना लिबास खराब ना हो जाए, बुरखा पहने बगैर जाते हुए समझते हैं कि हमको कोई नहीं देख रहा है। लेकिन मेरे दोस्त, अगर एक मर्द भी ना महरम देख लिया तो गुनाहगार खुद भी बनती है, दूसरे को भी गुनाहगार करती है। ना महरम की निगाह जब अल्लाह ने फरमा दिया है अपनी पाकीज़ा नबी की बीवियों से, वो उम्मत की मांएं हैं, उनसे जब अल्लाह फरमा रहे हैं या यो नबी
يحبن ازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. پاکیزہ خواتین کو جب یہ حکم ہے ان کے دل میں اللہ کا خوف کتنا تھا, کتنا تھا خوف, آپ جانتے ہیں. باوجود یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اپنی زوجیت میں لیا تھا اور اپنی بیوی بنایا اور پاکیزہ بیویاں ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں بھی اللہ تعالیٰ کی محبت کو اتنا اتارا تھا. حضرت امدان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی عبادتوں کے اعتبار سے منفرد مزاج رکھتی تھی, خدا کا خوف ان کے دل میں اتنا تھا. فجر کے بعد تلاوت میں مشغول رہتی, ذکر میں مشغول رہتی, اللہ کی عبادت کے اندر مصروف رہتی. اور جب ان سے یہ پوچھا جاتا کہ آپ اتنی عبادت کیوں کر رہے ہیں تو فرماتی کہ اللہ کے رسول نے مجھے ایک مرتبہ کہا تھا, عائشہ کو یہ خیال نہ کرنا کہ تم میری نبی کی بیوی ہے, میں تمہیں جنت میں لے جاؤں گا, تمہیں تمہارے اعمال جنت میں لے جائے گا, تمہیں تمہارا کردار اور تمہارا اللہ سے تعلق جنت میں لے جائے گا, میں انگلی پکڑ کر نہیں لے جاؤں گا, کل قیامت میں حساب و کتاب میں میں تمہارا ساتھ نہیں دوں گا, میں صراط پر سے جب تم گزرو تو تم اپنے اعمال کی بنا پر جاؤ گی. تو اس وقت انہوں نے اپنے بھانجے حضرت عروہ سے کہا, بھانجے جب اللہ کے رسول نے یہ کہا تو کیا میں اعمال نہ کروں؟ اتنے پاکیزہ اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہے, جس کو اللہ کے رسول نے خود اپنی زبان مبارک سے فرمایا کہ یہ جنت کی عورتوں کی سردار ہے, اس کے باوجود پردے کا کیا عالم ہے. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ میں پوچھا تھا سب سے زیادہ پسندیدہ ایک عورت کے لیے کیا چیز ہوتی ہے, تو حضرت فاطمہ الزہرا نے فرمایا تھا کہ سب سے زیادہ بہتر عمل یہ ہے کہ ایک عورت کا سب سے بڑا مثالی کردار یہ ہے کہ اسے نہ کوئی اجنبی مرد دیکھے نہ وہ کسی اجنبی مرد کو دیکھے. کون کہہ رہی ہے جو جنت کی عورتوں کی شہزادی ہے؟ اور آج ہمیں کوئی سرٹیفکیٹ نہیں ملا ہوا ہے, میری بیوی کوئی بڑی عالمہ فاضلہ مفتقیہ پرہیزگار ولیہ نہیں, لیکن اس کے باوجود ہمارا مزاج یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں سب معاف ہے, ہمیں کوئی پکڑنے کی ضرورت نہیں, ہمیں کوئی شریعت پہ چلنے کی ضرورت نہیں, ہمیں کوئی دین و ایمان کو اختیار کرنے کی ضرورت نہیں. آج اس ملک کے اندر جتنے حالات پیدا ہو رہے ہیں, جتنے اعتراضات اٹھ رہے ہیں, جتنے اعتراضات ڈبیٹوں میں ہو رہے ہیں میرے دوستوں, وہ سب ہم پیش کر رہے ہیں. مسلمان طلاق ثلاثہ کا مسئلہ بھی کیوں ہوا تھا, کیوں اتنا اہم عنوان کے اوپر حکومت نے اس کے اوپر روک لگائی ہے؟ مسلمان عورتیں ہی سپریم کورٹ میں, مسلمان عورتیں ہی جاتی ہیں. طلاق کے سلسلے میں اب ایک عرض یہاں تک ڈال دی گئی کہ یہ مسلمانوں کے اندر سے طلاق کا ختم ہی کر دو. ڈالنے والی مسلمان دہلی قسم کی عورتیں ہوتی ہیں, آزاد خیال عورتیں ہوتی ہیں, جا رہے ہیں ہم, فیصلے کر رہے ہیں وہ ہمارے خلاف, اسے کیا ضرورت پڑتی ہے ایسی صورتحال میں؟ تو ایسی وہ تمام عورتیں ہوتی ہیں جو مذہب اسلام کی ایک ایک چیز کو فالو کرنے کے بجائے نظر انداز کرتے چلے جاتی ہیں, تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ اسلام ہی ان کے دل سے نکل جاتا. اس لیے ایسا خیال مت کیجیے میرے دوستوں کہ ہم اپنے گھر کے خواتین کے اندر پردے کی اہمیت کو پیدا کر رہے ہیں. عورتوں ہی کو پردہ کرنا نہیں ہے, مرد بھی اجنبی عورتوں سے پرہیز کرنا ہے. جیسے میں نے پہلی آیت پڑھی ہے, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, اللہ فرما رہے کہہ دو مومن مردوں سے کہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھے. مرد کو بھی یہی حکم ہے کہ غیر اجنبی عورتوں کو اجنبی عورتوں کو نہ دیکھے, اور عورتوں سے بھی کہا گیا کہ اجنبی مردوں کو نہ دیکھے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب عورتیں ایسا لباس پہنیں گی کہ جو لباس پہننے کے باوجود ننگی ہو. آریات کاسیات مملات مائلات, اللہ کے رسول فرما رہے ہیں آریات ننگی ہوں گی, کاسیات کپڑا پہنی ہوئی ہونے کے باوجود, فرمایا مملات مائل ہونے والی ہوں گی اپنا بناؤ سنگار کر کے, بے پردہ ہو کر اور اپنے آپ کو حسن و جمال کا پیکر بنا کر
लोगों को अपनी तरफ माइल करने वाली होंगी, माइलातों या खुद माइल होंगी, माइल करने वाली होंगी या माइल होंगी। अल्लाह के रसूल आगे फरमाते हैं कि वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघे। फिर आगे एक दूसरी रिवायत में अल्लाह के रसूल ने फरमाया जन्नत की खुशबू नहीं सूंघेगी वो मसीरा कज़ा कज़ा और कमा कला अली सलाम, उसकी जो है खुशबू इतनी इतनी दूर से आएगी। मुहद्दिसीन ने बात फरमाया है 100 मील के फासले से आएगी, 500 मील के फासले से आएगी। जन्नत की खुशबू की महक ऐसे आएगी कि आप जैसे किसी चमन और पार्क के जहां पर खुशबू का पूरा लगा हुआ हो, करीब से चले जाओ जरा दूर से तो ये खुशबू महकना शुरू होती है, लेकिन जन्नत का तो वो नजारा है। अल्लाह के रसूल फरमा रहे कि 500 मील की दूरी से जन्नत की खुशबू आएगी, ऐसी औरतें जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघेंगी। क्या हम अपनी औरतों अपनी बेटियों को आजाद बनाना चाहते हैं या जन्नत में डालना चाहते हैं, या हम अपनी बच्चे और बच्चियों को हया और पाक दामन बनाना चाहते हैं या बेहया बनाना चाहते हैं, हमें फैसला करना होगा। अगर हम कुरान और हदीस को मानने वाले हैं तो हम अपनी औलाद को, अपनी बेटियों को और अपने अपनी माओ को और अपनी बीवियों को हया पाक दामनी के उनसुर पर लेके चलेंगे और ये बता देंगे कि एक मरतबा जो आकाए मदनी सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है और आपके साथ में उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा और मैमूना रजी अल्लाह तआला अन्हुमा दोनों बैठी हुई हैं, दोनों पाकीजा बीवियां हैं, दोनों बहुत पाकीजा बीवियां हैं। एक सहाबी आते हैं नाबीना, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उम्मे मक्तूम रजी अल्लाह तआला, अंधे हैं, नाबीना है, देखते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं ए तजीबा, ऐ मेरी बीवियों दोनों पर्दा करो। औरतों की आदत होती है, उन्होंने पूछा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो अंधे हैं, नहीं देखते हैं, क्या उनसे पर्दा करना। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरतें अगर बाहर दुनिया में जैसे आज हमारे मुस्लिम माशरे के अंदर पर्दा मुलसाब दिल में रहना, आंखों का पर्दा क्या जरूरी है, खौफ अल्लाह का दिल में रहना, ऐसे जुमले कहते हैं बहुत मर्तबा। मर्द भी कहते हैं क्या कसम खुदा की हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों से ज्यादा उस वक्त हमारी कोई बीवी और कोई बच्ची और कोई बेटी हो सकती है, नौज़बिल्लाह। हुजूर की मौजूदगी है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जैसा खौफ जैसे अकीदत और मोहब्बत मुझे और आपको है तो उनकी बीवियों को क्या नहीं कर देखा था, कैसी मोहब्बत थी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कैसा वो मोहब्बत किया करती थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। क्या कोई औरत ये कह हो सकता था, मुमकिन था कि कोई हुजूर की मौजूदगी में कोई अजनबी आए तो उसको देखते रहे बात करते रहे, नहीं था। लेकिन अल्लाह के रसूल ने आने वाले उम्मत मुस्लिमा की औरतों को सबक सिखाना चाहते थे, दर्श देना चाहते थे, बताना चाहते थे, उन आजाद ख्याल औरतों को कहना चाहते थे जो आजाद ख्याल औरतें ये कहती हैं ऐसे मौकों पर कि भाई पर्दा दिल में होना चाहिए, आंखों के पर्दे की क्या जरूरत है, आओ बैठो, मजमा लगाओ, महफिल सजाओ, गपशप करो, अजनबी भी बैठे हुए हैं, बेपर्दा मर्द और औरतें भी एक जगह बैठे हुए हैं, दोस्त अहबाब भी बैठे हुए। अरे आज की तहजीब और अंधी तहजीब के ऊपर तो हमें रोना आता है कि आज लड़का और लड़की गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड के नारे मुसलमान मर्द औरतें भी लगाते हैं कि मुसलमान बच्चा और बच्ची बहुत दोस्ती कर रहे हैं, गैर मुस्लिम बच्चा बच्ची दोस्ती कर रहे हैं, कह रहे हैं कि दोस्ती है। अरे लड़का लड़की से दोस्ती का क्या सवाल है, लड़के को लड़के से दोस्ती होना चाहिए, लड़की को लड़की से दोस्ती होना चाहिए, लेकिन लड़का और लड़की की दोस्ती ये क्या है, ये मगरबी मुआशरा है, ये मशरकी मुआशरा है, ये अमेरिका यूरोप का कल्चर है जो आज मुस्लिम मुआशरे के अंदर आ गया। रो रहे हैं बाज मगरब में, बाज अमेरिका में रहने वाले पाकीजा घराने मुसलमान रो रहे हैं जब उन्होंने अपनी बच्चियों को कॉलेजों में वहां पर पढ़ाया, हमारे सामने इस तरह के वाकियात आ रहे हैं कि वहां पढ़ाया कॉलेजों के अंदर बच्चियां किसी से ताल्लुक को इस्तवार कर ली, अब वो घर में अपने बॉयफ्रेंड के साथ में आ रही, घर का फर्द नहीं रोक सक रहा है कि बाप पहनने के लिए बेटी को कह रहा है कि ये क्या हो रहा ला रहे हैं। उसने पुलिस को फोन कर दिया और कहा मेरे पर्सनल मामले में मेरे बाबा जो है मदाखलत कर रहे हैं। बाबा को आकर पुलिस ने कहा और दूसरी मरतबा अगर कहेंगे तो आपको उठाया उठा के ले जाएगा।
रो रहे हैं। मुस्लिम माशरा जो हैदराबाद और इंडिया के मुख्तलिफ इलाकों से जो जाकर है, आजाद यहां भी थे तो आजाद वहां भी हो गए, तो वही कैफियत आज बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड के जो अनुवाद हैं ये बन रहे हैं और समझ रहे हैं कि अजनबी और कैसे माहौल पाकिजा रहेगा। इसलिए इन फिरका परस्त तंजीमों को इस वक्त हवा मिल रही है कॉलेजों में, स्कूलों में। हमारी बेटियां पढ़ना चाह रही हैं, आला डिग्रियां करना चाह रही हैं, लेकिन उनको हिजाब से रोकने की एक प्लान और मंसूबा पूरे मुल्क में बनाने की साजिशें हो रही है। आप अंदाजा लगाओ कि बच्चियां जाएंगी कहां जो पढ़ने वाली हैं और पढ़ेंगी कहां पर। अगर हमारा मुस्लिम माशरा, हमारी मुस्लिम बच्चियां खुद पढ़ने की पाबंद होती तो किसी की मजाल नहीं थी, किसी की मजाल नहीं थी कि वो पर्दे के सिलसिले में आवाज उठाए कि पूरी इस्लाम का ये कोई हुक्म नहीं, अगर होता तो सब लोग करते। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कहा, दोनों बीवियों से कहा पढ़ता करो, उन्होंने कहा वो तो अंधे हैं, तो अल्लाह के रसूल ने क्या फरमाया, अफा अमिया, क्या तुम दोनों अंधी हैं, क्या तुम दोनों नहीं देख रही हैं। यहां से क्या बात मालूम हो, हमारा जो कल्चर बनते जा रहा है शादियों में, दोस्तों में, पार्टियों में और फला जगह एक जगह बैठ जा रहे, पर्दा है नहीं है, बीवी का, बेटियों का, भाइयों का आपस में किसका पर्दा किससे है, कोई सरोकार नहीं है। मॉडर्न जमाना है, इस पर अमल करना है। ये क्या बदतमीजी है कि आप यहाँ से हटा रहे। बाज घरों की सूरत हाल यहाँ तक हो गई कि बाज भवे जो पर्दा करने वाली घरों में आई है तो वो ये कहते हैं कि नहीं, हमारे घर में ये सुख नहीं चलता, हमारे घरों में ये नहीं चलता, हमारे घरों में तो सुख निकलते हैं दूसरे के सामने, आओ सलाम करो, बैठो और खाओ साथ में। इसमें झगड़े होकर टूट रहे हैं बच्चे, इस्लाम के नाम पर टूट रहे हैं। बाज ऐसे मुस्लिम घराने हैं, बच्चियां शादी करने के बाद जब घरों को पहुंच रही है वो पर्दे का इस्तेमाल करने वाली है, दीन पर चलने वाली है, वो ये कहने कि मैं आपके चचेरे भाई के सामने नहीं निकल सकती, मैं आपके फुफेरे भाई के सामने नहीं निकल सकती, मुझे शरीयत के एतबार से पर्दा है। चलो चलो खींच के लाकर बिठाया जा रहा, सांस ताने दे रही, पना करे हमारे घर में नहीं चलता, तुम्हारे पास चलाओ। अरे तुम्हारा घर हमारा घर नहीं, इस्लाम का घर है, ये इस्लाम की तारीफ है। तुम्हारे घर में भी अगर गलत हो रहा तो इस्लाम के खिलाफ है और इनके घर में हो रहा तो इस्लाम के खिलाफ है। जो चीज इस्लाम की है वह कहीं पर नाफिज होना चाहिए। मुस्लिम माशरा यहां तक गिर गया है। आप भी सुनते हो, हमारे पास तो फैसले आ रहे हैं, हमारे पास ऐसे मुकदमे आ रहे हैं, ऐसे पाकीज़ा बच्चियां नहीं रहना चाह रहे शोहरों के पास कि हमें आजाद रहने का हुक्म दे रही, हम अलग रह जाएंगे, जिंदगी गुजार देंगे लेकिन बेहया नहीं होंगे। ऐसी भी बच्चियां अल्हम्दुलिल्लाह आज हैं, लेकिन उन बच्चियों को सहारा कौन दे रहे, कोई भी नहीं, माहौल पूरा माहौल खराब है। इसीलिए हम आपसे कहना चाहते हैं कि इस्लाम ने इफ्फत और पाक दामनी का ख्याल करते हुए हिजाब और पर्दे को लाजिम करार दिया है, और हम ये भी दुआ करते हैं कि अल्लाह इस मुल्क के अंदर जब सुप्रीम कोर्ट से हिजाब के मामले में उन बच्चियों के लिए फैसला आए जो हिजाब की पाबंद होकर कॉलेजों में पढ़ना चाह रही हैं, वो चल रही हैं और उसका जो है अभी 12 सितंबर तक उसके सवाल जवाब कर रहे हैं। लेकिन मेरे दोस्तों, अगर फैसला खिलाफ में आएगा तो हमारी बच्चियां कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में जाने से फिर उनको बेपर्दा जाना पड़ेगा। अभी कॉलेजों का कल्चर, अभी जो है यूनिवर्सिटियों का कल्चर, अभी स्कूलों का कल्चर ही बदतमीज हो चुका है, बेहया हो चुका है। कल अगर ऐसी सूरत हाल होगी तो फिर सूरत हाल क्या बनेगी आप जानते हैं। इसलिए जरूरत है कि हम खुद अमल करना सीखें, पहले हुकूमतें कानून बनाए बनाए या हुकूमतों के कुछ भी हो, मुसलमान अपने कवानीन पर मजबूती से चलेगा तो इंशाअल्लाह फिर किसी की मजाल नहीं होगी। कानून बनते रहे लेकिन हम इस्लाम में चलते रहेंगे तो कानून बनाने वाले बनाते रहे लेकिन हमको कोई से कोई सरोकार नहीं होगा। शर्त यह है कि मुसलमान अपने दिल में इस्लाम की मोहब्बत पैदा करे, शरीयत की मोहब्बत पैदा करे, कुरान हदीस की मोहब्बत पैदा करे। अगर ये सूरत हाल होगी तो इंशाअल्लाह इस मुल्क में हमारा मुस्तकबिल अच्छा है, और अगर इसमें हमने कॉम्प्रोमाइज किया यहाँ के हालात के साथ में और यहीं पर माशरे की बह में बह गए, मुस्तकबिल मुसलमानों का भयानक है। ऐसे आते रहेंगे इशूज और कल कोई और इशू आएगा और कोई कल इशू आएगा और वो अपनी अक्सरियत की बुनियाद पर करते चले जाएंगे तो हम क्या देखेंगे, हाथ मरने के सिवा कुछ नहीं होगा। इसलिए इस्लाम को, जिंदगी को अपने लिए लाहे अमल बनाएंगे, कुरान हदीस को
अपने बच्चों और बच्चियों के दिलों में मजबूत पैदा कीजिए ताकि मुस्तकबिल में वो इस्लाम पर भी जमे, इस्लाम के ऊपर आने वाले एतराजात का जवाब दे सके। हमारा सूरत हाल तो यह है, अगर किसी बच्चे से बच्ची से पूछे भाई पर्दे की क्या जरूरत है, तो जैसे मैंने इससे पहले शायद आपको कहा है इसी दुआ में, एक नौजवान बच्चे को एक कंपनी में इंटरव्यू के लिए बुलाया गया और उससे पूछा जा रहा है कि हिजाब के सिलसिले में ये तुम्हारा क्या राय है। हालांकि जनरल सवाल होते हैं इंटरव्यू में, ये सवाल नहीं करना चाहिए, लेकिन इंटरव्यू लेने वाले भी मुतासिब बैठ रहे हैं, इंटरव्यू लेने वाले भी हमारे मुसलमान बच्चों को जेल करने के लिए और उनको कंपनियों में आगे नहीं बढ़ाने के लिए, उनकी सलाहियतें होने के बावजूद आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है। कितने ऐसे बच्चे हैं जो दाढ़ी रखकर इंटरव्यू के लिए गए हैं, तो उनको कहा गया कि दाढ़ी के बगैर आप तुम्हारा इंटरव्यू लेंगे। हालांकि जमहूरी मुल्क के अंदर, सिकुलर मुल्क के अंदर ऐसे कोई कवानीन नहीं है, हो सकता है फौज में हो सकता है किसी और जगह हो, लेकिन ऐसी कंपनियां जो खानगी कंपनियां हैं, प्राइवेट कंपनियां हैं, उसमें कई नौजवान बच्चे हमको इतना है। जब ये हालात इसी वक्त है तो इंटरव्यू देने वाले बच्चे ने कहा हाँ मैं भी इससे बेजार हूँ, ये पर्दे वर्दे कोई गलत चीज है, उसको इंटरव्यू में पास होके आगे जाना था शायद। मगर ऐसे लोगों को क्या होता है, हजरत मौलाना तकी उस्मानी साहब दामत बरकात हो, जो बर्र सफीर के बहुत बड़े आलिम हैं, उन्होंने अमरीका का एक वाकया लिखा है कि वहां पर मतलब पाकिस्तान का कोई साहब थे और वहां पर दाढ़ी वाली थे, उन्होंने कंपनियों में इंटरव्यू लिए, सब जगह ये कहा गया, सब जगह कहा गया कि आप जो है बगैर इसकी आयत हम आपको रखेंगे। तंग आके बेचारे बेरूने मुल्क जाने के बाद हालात आते हैं आदमी, तंग आकर उन्होंने एक कंपनी में आखिर में दाढ़ी निकाल कर गए। हजरत ने तो अपनी किताब में लिखा ही, दाढ़ी भी गई नौकरी भी गई, उसको उन्होंने लिखा। जब गए और पूछा आप ये क्यों रख रहे थे, तो उसने कहा ये इस्लामी तशख्स है, हमारे नबी की सुन्नत है, फला है, इसलिए रखा था हमने, जो समझ के रखा, ये इस्लाम का हुक्म है, शरीयत का हुक्म है, नबी की मोहब्बत में मैंने रखा है। तो उसने जवाब दिया कि फिर निकाले क्यों, तो उसने उसको कहा कि आपने कहा कि आपके पास ये अमल नहीं हो सकता है, तो उसने कहा कि जो अपने मजहब की बात को नहीं सुन सकता, अपने नबी की बात पर अमल नहीं कर सकता, हमारे ऑफिसर की बात को क्या मानेगा, इसलिए नहीं देते। तो दाढ़ी भी गई नौकरी भी गई, ऐसा है तो ये सूरत यहां क्यों हो रही है। हम मजहब इस्लाम को नहीं पढ़ रहे, मजहब इस्लाम को अपने सीनों से मोहब्बत नहीं कर रहे, अपने दिलों में उसको नहीं उतार रहे। उतारिए, पढ़ाइए, बच्चों को इस्लाम से करीब कीजिए। मुस्तकबिल में ऐसे एतराजात बहुत आ रहे हैं, बहुत आ रहे हैं, उन जवाबात को हमारा बच्चा कॉलेजों में पढ़ने वाला, यूनिवर्सिटियों में पढ़ने वाला नहीं दे सकता, और सरेंडर हो जा रहा है, सरे तस्लीम खम करके मान ले रहा कि वाकईतन तुम ही सच्चे हो। अब कल को ये कहेगा देवता और देवतियों के सिलसिले में अगर कोई बात आ जाए, और अल्लाह के एक होने के सिलसिले में उसके सिलसिले में कोई बात आ जाए, इल्म ही नहीं रहे तो कहेगा हो सही भाई तुम जो बोल रहे हो वही अच्छा है। ये कमजोर ईमान की अलामत हो, इसलिए हम कई साल से चीख रहे हैं, हमारे नौजवानों का एक वक्त एक दो घंटे का निकलवाओ, उनको दीन और अकायद सिखाओ, उनको मजहब की कुछ बातें बताओ, कुरान पाक सही पढ़ने का मिजाज बनाओ। हमने ये भी कहा मस्जिदों में उसके हलके लगाओ, कमेटियों से हमने गुजारिश की कि हर कमेटी मस्जिदों के अंदर इस तरह का निज़ाम बनाए, लेकिन ना हमें ना हमारे मुसल्लियों को इस तरफ तवज्जो है, ना कमेटियों को है, ना मिल्लत के माँ बाप को है, ना सरपरस्तों को है। हम तो सिर्फ कह ही सकते हैं, आपको उसकी तरफ तवज्जो ही दिला सकते हैं, लेकिन जब शऊर बेदार होगा तो हम उसका इंतजाम कर सकते हैं। अल्लाह ताला हमें समझ की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।